फिल्म लाए ना अभी एक्सरे का कितनी देर चल पाते फिर पेन आता है? देर। पर उस दर्द के साथ आप आगे चल लेते हैं, बैठना नहीं पड़ता। मैं दर्द लेके अब कितनी देर खड़े में से पेन आता है? खड़े थोड़ी देर से थोड़ा कितना? मतलब 1-2 मिनट। अच्छा 1-2 मिनट में? इसके बाद भी खड़े रह जाते हैं? हाँ हाँ। और रोज आपका कितना चलने खड़े होने का काम है? ज़्यादा खड़ा होने का काम नहीं है। और ड्राइव बाइक से ही मैं मोटरसाइकिल से। ठीक है। बैठने के लिए पुश कर लेना ना यार। गर्दन में कोई जबरदस्ती नहीं, आप रिलैक्स छोड़ेंगे तभी होगा, ठीक है? अरे रिलैक्स करना, ये सही था। चाहिए सर, यहाँ खड़े होंगे सर प्लीज करके। यहाँ एक ट्रिगर है, यहाँ है, उसको रिजर्व करेंगे, हो जाएगा। आप मूवमेंट करके देख लीजिए किस मूवमेंट में पहले पेन आता था, अभी कैसे? अभी ना मैम इस जगह पे है और झुक रहा हूँ ना, तो ये पूरा खिंचाव। पूरा झुक के देखिए सर। ये जो है ये जो है हाँ। ये मुड़ जाते हैं पर ये दोनों घुटना पड़ता है, एक घुटना पड़ेगा? नहीं नहीं ये वाला तो ऐसे से ये वाला ओके। खिंचाव। यहाँ बेटर है? हाँ यहाँ पे तो पेन होगा, यहाँ भी ठीक है, रिलैक्स। बैक पे बेटर है, ठीक है। इसके लिए मैं उधर लेकर आपको सिंगल सेशन बस जो एक्सरसाइज बताइए ना वो 100 टाइम तक करना, और कुछ नहीं। एक मुझे फिल्म दिखा दीजिए। ठीक है।